हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप ये कार देख रहे हैं जो बहुत ही खतरनाक है और ये 5 करोड़ साल से मेरे पास है और आज हम ये लेने वाले हैं और इसी के साथ साथ हमारा एक्सीडेंट भी हो गया है। तो अभी चलते हैं, आपको शायद आवाज़ नहीं है तो इसको सेटिंग करते हैं। तो आवाज़ तो बिल्कुल नहीं है कि चलो अभी कार हम न्यू लेने जा रहे हैं। जब कार लेंगे आपको दिखाएंगे। तो अभी डीलरशिप जा रहे हैं कार लेने, तो आपको उस वक्त ही मिलेंगे। ओए गाड़ी का हो गया फिर से एक्सीडेंट, तो आपको वहीं पे मिलेंगे। तो गाइस चेक करें मेरा बंदा किस कार में बैठा है। ये है रोइस एंड ये तकरीबन हमें 5 करोड़ की पड़ गई है। एंड लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना।